वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें ज़रा। मेरा नाम वारिस है और मैं प्राइमरी कॉलेज में पढ़ता हूँ। अच्छा, ये आपका पहला टेस्ट है। अच्छा वारिस, आपसे एक सवाल भी हमने पूछना है। आप वीडियो गेम्स बहुत सारी खेलते हैं, किसी वेबसाइट का नाम बता दें जहाँ से वीडियो गेम्स डाउनलोड की जा सकती हैं। जिससे मैं ज़्यादा खेलता हूँ पोकी है। कौन सी? पोकी वेबसाइट। पोकी? पोकी क्या? POKI, बस poki.com। अच्छा जी, poki.com हम खोल के देखेंगे इसमें क्या है। ठीक है वारिस, शाबाश। अब आप लिखना स्टार्ट कर दें और ये भी बता दें कंप्यूटर किसने बनाया है। कंप्यूटर 40 डायमंड ने 1820। चले ठीक है फिर, शाबाश। अच्छा जी, लिखना स्टार्ट कर दें जी। देखो वारिस, आप रीसेट नहीं करेंगे आप। यस यस यस, देखना अभी रीसेट कर किया तो हम ये नंबर नहीं लिखेंगे आपके। $55। अच्छा जी, 55 आपका स्कोर आया है बेटा, और 59 आपने मिस्टेक की हैं, सारी ठीक की हैं। वेरी गुड वारिस, बहुत अच्छा स्कोर आया आपका आया है। थैंक यू।